हेलो एवरीवन। सर्दियों में ख़ास तौर पे बनाया जाने वाला होममेड काढ़ा। ये काढ़ा कोल्ड में, कफ में, गले में खराश, टॉन्सिल, बदन में दर्द, हल्का बुखार, एलर्जी तथा पुराने से पुराने बलगम को मिनटों में निकाल देता है। आइए ये कैसे बनता है और इजी वे में मैं आपको बताती हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखें, पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और लास्ट में बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। हेलो एवरीवन, आई एम तान्या। वेलकम टू हेल्दी ट्रीट्स विद तान्या। हेलो फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम चल रहा है तो मैंने सोचा कि एक ऐसी चीज बनाकर दिखाऊं जिससे हमें काफी हद तक थोड़ी सी हेल्प हो सके। तो आज मैं आपको काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। छोटे बच्चे हों या बड़े बुजुर्ग हो, सर्दी के मौसम में कोल्ड कफ, हल्का सा बुखार या बदन में दर्द, कोई ना कोई परेशानी चलती ही रहती है। बच्चे भी मैं एक ऐसा काढ़ा बनाना सिखाऊंगी और इतने अच्छे तरीके से कि बच्चे भी उस काढ़े को पी लें, उन्हें बिल्कुल भी स्पाइसी ना लगे और बड़े लोग भी इसको इजीली ले लें। चलिए, काढ़ा बनाने के लिए मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं मैं आपको बताती हूँ। मैंने यहाँ पे 2 तेज पत्ता लिए हैं, 2 मैंने सफेद इलायची ली है, 1 मैंने मोटी यानी लाल इलायची ली है, 4-5 मैंने लौंग ली है, 8-10 मैंने काली मिर्च ली है, साबुत काली मिर्च ली है, या आप इसकी जगह 1 स्पून के करीब काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। हाफ स्पून के करीब मैंने अजवाइन ली है। अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और काढ़े में ये बहुत हेल्प करती है। अजवाइन लेकिन ऑप्शनल है, अगर आप नहीं लेना पसंद करते तो अवॉइड भी कर सकते हैं। कुछ लोगों को क्या होता है कि काढ़ा सूट नहीं करता है, काफी पीने के बाद हैवी सा स्टमक लगता है, तो अजवाइन डालने से क्या होता है कि अजवाइन एक तो गर्म भी होती है और डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है, और अजवाइन डालने से क्या होता है कि हमारा काढ़ा डाइजेस्ट करने में ईजी हो जाता है। 1 मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, ये भी गर्म होती है। 1 स्टिक मैंने मुलैठी की ली है। अगर आपको मुलैठी मार्केट में नहीं मिल रही है तो फिलहाल आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन मुलैठी हमें सर्दी खांसी जुकाम में बहुत हेल्प करती है। 1 टुकड़ा मैंने जिंजर का लिया है, 8-10 मैंने तुलसी की लीव्स ली है। 1 स्पून के करीब मैंने जैगरी का पाउडर लिया है, आप इसकी जगह गुड़ भी ले सकते हैं, गुड़ का एक टुकड़ा भी ले सकते हैं। 1.5 स्पून के करीब मैंने हनी लिया है। हनी और जैगरी का पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आप इन दोनों का यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आप काढ़ा बनाकर अगर डायरेक्ट इन दोनों के बिना भी पी लेंगे तो भी हमें काढ़ा उतना ही फायदा करेगा। लेकिन सारे इंग्रेडिएंट्स इतने स्पाइसी हैं कि बच्चे काढ़ा इजीली नहीं ले पाते हैं, तो इसके लिए मैंने हनी और जैगरी का पाउडर लिया है। इन दोनों में से हमें एक ही चीज यूज करनी है, और इन दोनों का यूज कैसे करते हैं मैं काढ़ा बनाते वक्त आपको बताऊंगी। अगर आप इनको अवॉइड करना चाहते हैं तो अवॉइड भी कर सकते हैं। चलिए, काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मुझे इन सब चीजों को पहले हल्का दरदरा कूटना होगा। मैं अपनी मोटी इलायची इसमें डालती हूँ, 2 सफेद इलायची डालती हूँ, लौंग डालती हूँ, इसमें अपने काली मिर्च डालती हूँ, काली मिर्च का आप पाउडर भी ले सकते हैं। इस तरह से अजवाइन हमें डायरेक्ट ही डालनी है। मैंने इसमें अपना दालचीनी का टुकड़ा डाला है, और ये बहुत हार्ड होता है, अगर ये आपसे टूट जाए तो तोड़कर डाल दीजिए, थोड़ा सा क्रश करके डाल दीजिए। अगर आप इसे डायरेक्ट भी काढ़े में उबाल लेंगी तो भी इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाएगा। और तेज पत्ता हमें डायरेक्ट इसमें कूट के नहीं डालना है, वो हल्का सा हैंड से इस तरह से क्रश करके डालना है। देखिए, इस तरह से हम हाथ से तोड़कर डालेंगे। थोड़ी सी मैं इसमें तुलसी की लीव्स डालती हूँ। जिंजर का टुकड़ा हम बाद में कूटेंगे, पहले हम अपने मसाले कूट लेते हैं। दरदरा ही हमें इन्हें कूटना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इन सबको दरदरा कूट लिया है। तुलसी की लीव्स अगर आप डायरेक्ट भी डालना चाहते हैं तो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें अपना एक जिंजर का टुकड़ा भी ऐसे वहां से दरदरा कूट लेती हूँ। अगर आप जिंजर को ग्रेटेड करके लेना चाहते हैं तो ग्रेटेड करके भी ले सकते हैं।
मैं अपना जिंजर का टुकड़ा भी इसमें कूट लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जिंजर सहित मैंने अपने सारे मसालों को अच्छे से कूट लिया है। चलिए अब काढ़ा बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैंने काढ़ा बनाने के लिए एक पैन लिया है और अपनी पैन को गैस पे चढ़ा दिया है। अब मैं अपनी गैस को ऑन करती हूँ और इसमें मैं वाटर ऐड करती हूँ। वाटर किस तरह से कितनी क्वांटिटी में डालना है मैं आपको बताती हूँ। मैं यहाँ पे 1 गिलास काढ़ा बनाऊंगी तो मुझे वाटर 2 गिलास डालना है। यानी आप जितना भी काढ़ा बनाना चाहते हैं उसका हमें जस्ट डबल पानी लेना है। अगर मैं इसमें हाफ गिलास काढ़ा बनाना चाहती हूँ तो मुझे 1 गिलास वाटर लेना है। अगर मैं 1 कप काढ़ा बनाना चाहती हूँ तो 2 कप हमें वाटर लेना है। यानी हमें जितना भी काढ़ा अपने घर में या किसी मेंबर के लिए अपने घर में बनाना है तो हमें वाटर जस्ट डबल लेना है जितना आप काढ़ा बनाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे 1 गिलास के करीब काढ़ा बनाऊंगी तो मैं यहाँ पे 2 गिलास के करीब वाटर लूंगी। मैं अपना वाटर इसमें डालती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, देखिए मैंने अपने पैन में 2 गिलास के करीब अपना वाटर ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें अपने सारे इंग्रेडिएंट्स 1 बाय 1 करके डालती हूँ। सबसे पहले मैं इसमें तेज पत्ता डालती हूँ जिसे मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। अपनी मुलैठी का टुकड़ा डालती हूँ और अपना अजवाइन डालती हूँ। और जो मसाले मैंने अच्छे से कूटे थे वो अपने मसाले इसमें डाल देती हूँ इस तरह से। और मुझे इसे स्लो फ्लेम पर तब तक बॉइल्ड करना है जब तक मेरा वाटर 2 गिलास से 1 गिलास ना हो जाए। यानी हमने जो वाटर की क्वांटिटी जस्ट डबल इसलिए ही रखी है क्योंकि हमें अपना वाटर को तब तक जलाना है स्लो फ्लेम पर जब तक हमारा वाटर जस्ट हाफ ना हो जाए, जिस क्वांटिटी हमें काढ़ा चाहिए। इसे हमें बिल्कुल भी हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है। हमें अपने वाटर को स्लो फ्लेम पर ही बॉइल्ड करना है जस्ट हाफ होने तक। हमें इसको बिल्कुल भी हाई फ्लेम पर नहीं करना है, वरना हमने जो इसमें इंग्रेडिएंट्स डाले हैं हमारे को जो काढ़े में चाहिए वो उस बिल्कुल भी नहीं अच्छे से उनका फ्लेवर आएगा हमारे वाटर में। तो मैं इसको स्लो फ्लेम पर तब तक बॉइल्ड करती हूँ जब तक मेरा 2 गिलास वाटर 1 गिलास तक ना हो जाए। यानी मेरे ने जो जस्ट डबल वाटर इसलिए ही लिया था क्योंकि मुझे इसका जस्ट हाफ वाटर करना है। चलिए मैं इसको स्लो फ्लेम तक बॉइल्ड करती हूँ। और आप चाहें तो इसको स्पून की हेल्प से बीच बीच में इस तरह से चला भी सकती हैं। और जो मैंने आपको बताया था कि गुड़ और हनी का यूज कैसे करते हैं, चलिए मैं आपको बताती हूँ। वैसे तो ये काढ़ा जब बॉइल्ड हो जाएगा, अच्छे से पक जाएगा यानी बन जाएगा, तो मैंने पहले भी कहा था कि आप इसको बिना हनी के या बिना गुड़ के भी यानी जैगरी के ले सकते हैं। ये उतना ही हेल्पफुल है। लेकिन अगर आप बच्चों को बना रही हैं या आप खुद को भी आपको काढ़े में थोड़ा स्पाइस फील होता है और आप थोड़ा सा मीठा काढ़ा लेना चाहते हैं तो यहाँ पे काढ़ा उबलते वक्त यानी काढ़े को जो हम बॉइल्ड कर रहे हैं उसी वक्त या तो एक गुड़ का टुकड़ा डाल दीजिए और या 1 स्पून के करीब गुड़ का पाउडर डाल दीजिए यानी जैगरी पाउडर डाल दीजिए। क्योंकि हमारा गुड़ भी हमारे कोल्ड कफ में हमारी हेल्प करता है। गुड़ भी गर्म होता है और ये भी बहुत हेल्दी होता है, तो आप इसका यूज भी कर सकते हैं काढ़े में। अगर आप इसमें गुड़ नहीं डालना चाहते हैं या गुड़ जैगरी पाउडर नहीं डालना चाहते हैं, जब ये काढ़ा प्रॉपर तरीके से बन जाएगा, जब हम इसको स्ट्रेनर के थ्रू छानकर पीने चलेंगे, तब आप इसमें 1 या 1.5 स्पून के करीब हनी मिलाकर स्पून से अच्छे से मिक्स करके ले सकते हैं। लेकिन हनी हमें काढ़े में तब बनने के बाद ही मिलाकर पीना है, इसे बनते वक्त नहीं डालना है। जब ये काढ़ा बन रहा है तब हमें हनी इसमें नहीं मिलाना है। इस तरह से आप जिस भी तरह से आप काढ़े को अगर मीठा पसंद करते हैं काढ़ा पीना, तो दोनों का यूज इस तरह से
कर सकते हैं। बस फर्क इतना है कि गुड़ या जैगरी पाउडर हमें बनते वक्त डालना है जब काढ़ा हमारा बॉइल्ड हो रहा है, और हनी का यूज हमें तब करना है जब हमारा काढ़ा अच्छे से बॉइल्ड हो जाएगा। स्ट्रेनर के थ्रू हम उसे ग्लास में अच्छे से छान लेंगे, तब हमें हनी उसमें स्पून की हेल्प से मिक्स करके लेना है। ये आपकी पर्सनल चॉइस है। अगर आप दोनों को यूज करना चाहते हैं तो करिए, नहीं करना चाहते हैं तो अवॉइड भी कर सकते हैं। मैं अपने काढ़े को हाफ होने तक बॉइल्ड करती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, देखिए मेरा काढ़ा बॉइल्ड होते होते जस्ट हाफ हो गया है। जो मैंने इसमें 2 ग्लास के करीब वाटर ऐड किया था वो मैंने स्लो फ्लेम पर इतना बॉइल्ड किया था कि वो जस्ट हाफ हो चुका है। तो इस स्टेज पर मैं अपनी गैस को ऑफ कर देती हूँ। अब मेरा काढ़ा बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। चलिए स्ट्रेनर के थ्रू से छानते हैं। हेलो फ्रेंड्स, काढ़ा छानने के लिए मैंने एक बाउल लिया है और उसके ऊपर मैंने अपना स्ट्रेनर को रख दिया है। अगर आप गरम गरम काढ़ा डायरेक्ट ग्लास में छानने से थोड़ा डरते हैं तो आप इसको इस तरह से भी छान सकते हैं या डायरेक्ट ग्लास में भी छान सकते हैं। मैं अपना काढ़ा अपने फिलहाल बाउल में इस तरह से देखिए स्ट्रेनर के थ्रू इस तरह से छानती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने काढ़े को अपने स्ट्रेनर के थ्रू छान लिया है, देखिए अच्छे से। और इसमें जो ये एक्स्ट्रा का बचा है, आपका जब भी चाय बनाने का मन करे आप इसमें चाय बना सकते हैं या इसमें बच्चों को दूध बॉइल्ड करके भी दे सकते हैं। मैं इसको फिलहाल साइड में रखती हूँ। और मैंने पहले भी कहा था, अगर गरम गरम काढ़े में आपको हनी मिलाकर पीने का मन करता है, क्योंकि हनी भी हमारे कोल्ड कप में काफी हद तक हमें हेल्प करता है, तो मैं इसमें हनी मिलाती हूँ। गुड़ और हनी की चॉइस आपकी अपने ऊपर पर्सनल है। मैं इसमें हनी मिलाती हूँ इस तरह से। हनी का यूज हमें गरम गरम काढ़े में करना है। जब काढ़ा हमारा बन जाता है बस बनने के बाद मिक्स करके पीना है। और गुड़ का यूज हमें डायरेक्ट तभी करना है जब हम काढ़े को बना रहे हैं। मैं इस तरह से हनी को अपने मिक्स कर लेती हूँ। देखिए मेरा हनी कितने अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको आप एक सर्विंग ग्लास में डालकर सर्व कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैंने अपने गर्मा गर्म काढ़े को एक ग्लास में डाल लिया है और ये अब सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये काढ़ा हमें कई बीमारियों से बचाकर रखता है। सर्दी के मौसम में तो खास तौर पे ये काढ़ा बहुत फायदेमंद है। गले में टॉन्सिल हो, खराश हो, सर्दी हो, जुकाम हो, यानी आपके लंग्स में पेन हो रहा हो, बीमारियां अनेक और काढ़ा एक, ये कई बीमारियों में हमें हेल्पफुल है। और इसे बनाना भी बहुत इजी है। हम लोग क्या करते हैं, हल्के फुल्के कोल्ड कफ में बच्चों को या बड़ों को या खुद के लिए भी फौरन मेडिसिन लेना शुरू कर देते हैं। जरूरत से ज्यादा मेडिसिन हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। घर में बड़े बुजुर्गों को, छोटे बच्चों को सर्दी के मौसम में कोल्ड कफ पूरे मौसम में चलता ही रहता है। आप इस तरह से 2 डेज पर या 3 डेज पर, या जब उन्हें आपको लग रहा है कोल्ड कफ फील हो रहा है या हल्का सा बॉडी एक हो रहा है यानी बदन में दर्द हो रहा है या हल्का हल्का फीवर में भी ये काढ़ा बहुत फायदा करता है। और लंग्स में जो हमारे बलगम जम गया है उसको उसको बलगम को निकालने में यानी उस बलगम से रिलीफ होने में भी हमारा ये काढ़ा बहुत हेल्पफुल है। आप भी अपने घर में सर्दियों के मौसम में कोल्ड कफ से राहत पाने के लिए इस तरह का काढ़ा बनाइए और अपने घर को और अपने बच्चों को कोल्ड कफ से बचाइए। आपका दिन शुभ हो। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।